माय चैनल आदि एंड अवी। तो ये एक टॉय है, मैंने खरीदा बाय किया था, एयर स्पिनर। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो यहाँ पर मिलते हैं हम लोग को 2 फैंस रेड एंड ब्लू कलर में, और ये मिलता है इसका कंट्रोलर, मतलब कि ऐसे उड़ाने वाला, देखते हैं कैसे उड़ता है। और ये सेट मुझे 99 रुपीज़ का मिला था। तो देखते हैं, इसमें दिया गया है, इसमें देखिए इसको ऊपर जाने के लिए कर सकते हैं, साइड में वॉल पे भी गोल गोल घूमता है इसमें लिखा है, और फ्लोर पे भी। तो चलिए पहले ट्राई करता हूँ। तो सबसे पहले मैं फ्लोर पे करता हूँ। पहले वॉल पे करता हूँ, वॉल पे जाना इजी है। वॉल पे पहले मैं तो कर लूं। इसको अब थोड़ा सा और एडजस्ट करते हैं। यार अभी तुम साइड हो। अब इसको करते हैं फ्लोर। ये देखिए, स्पिनर, एयर स्पिनर। क्या एक चीज करना मुझे, एक चीज करना, ला एक चीज करना मुझे, एक चीज करता हूँ। पहले तो इसको फिर से करो, फिर से करो। कर लेगा अभी। गया नीचे। अब 1 चांस होगी, एक बार 1 चांस तुम्हारी, 1 चांस मेरी। अब मैं